हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम देखेंगे कि कफ सिरप कौन से बीमारी में कौन से कफ सिरप को यूज़ करना है। बिकॉज नॉर्मली हम लोग जाते हैं मेडिकल स्टोर से कफ होने पे और कफ सिरप परचेज़ करते हैं, बट मोस्ट ऑफ द टाइम हमें आराम नहीं लगता है। वो आराम नहीं लगने का रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि हम सही बीमारी के लिए सही कफ सिरप नहीं ले रहे हैं। इसके लिए हमें सही बीमारी के लिए सही कफ सिरप को लेना पड़ेगा। तो आज देखेंगे कि कौन सी बीमारी है और कौन सी बीमारी में कौन से टाइप का कफ सिरप लेना है। टिल देन मैं आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आप हमारे वीडियो को एंड तक देख रहे हैं और आप हमारे साथ बने हैं। हम देखेंगे कि ड्राई कफ के सिरप कौन कौन से हैं। तो ड्राई कफ में आज आपको मिल जाता है सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो ड्राई कफ में होता है वो है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, फिर क्लोरोफेनेरामाइन एंड फिनेलेफ्राइन। ठीक है, तो जब किसी भी एस्कोरिल आप देखेंगे सिरप के नामों में एस्कोरिल, डीएक्स, ये जो डी और डीएक्स है ये ड्राई कफ के लिए सिरप है। ठीक है, इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन है ये एंटी टर्सिव सप्रेसेंट है, यानी कि ये क्या करेगा, कफ के सप्रेस करेगा, ब्रेन में कफ के जो सेंटर्स हैं उसको सप्रेस कर देगा। ठीक है, तो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन इसका ये है, एंटी टर्सिव है, एंटी हिस्टामाइन या एंटी एलर्जिक होता है जो आपकी एलर्जी को ठीक करेगा। ठीक है, जैसे कि कफ के साथ आपको सर्दी है, नाक बह रही है, तो एंटी हिस्टामाइन आपको देना पड़ेगा। उसमें आ जाता है क्लोरोफिनेरामाइन, ब्रोमफिनेरामाइन, फेक्सोफिनेडिन, लॉर्टेडिन सिट्रेजिन एंड लेवोसिट्रेजिन। ये आपके सर्दी को ठीक करेगा। और जो तीसरी चीज़ है वो है डीकंजेस्टेंट, यानी कि अगर आपका नाक बंद है और आपको सूखी खांसी आ रही है तो क्या करेंगे आप, फिनिलेफ्राइन। ये जो फिनिलेफ्राइन है ये क्या करेगा, आपके बंद नाक को खोल कर देगा। ठीक है, तो बंद नाक को ट्रीट करने के लिए तो अगर आप देखेंगे सिरप जैसे क्लोरोफिनेरामाइन, मैलेट, फिनिलेफ्राइन एंड डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड सॉल्यूशन, ये तीनों ही चीज़ पाई जाती है। सिरप का नाम है एम्ब्रोलिड डी। ठीक है, फॉर ड्राई कफ इसमें आप देख सकते हैं एंटी एलर्जिक, डिकंजेस्टेंट, एंटी टर्सिव, तीनों चीज़ पाए जाते हैं, सिरप के ऊपर लिखा है। अब जो जो सिरप आते हैं ड्राई कफ में वो मैं आपको बता दूंगा। जैसे देखिए एस्कोरिल डी प्लस फॉर ड्राई कफ, आस्ताकाइन डीएस, एम्ब्रोलिड डी प्लस, चेरी कॉफ एंड ग्रिलिंटस, ये पांचों जो सिरप है ये ड्राई कफ में यूज होते हैं। अब हम देखेंगे वेट कफ। वेट कफ में क्या होता है, वेट कफ इज अ कफ जिसमें आपको चेस्ट में से बलगम बाहर आएगा, यानी कि कोई कफ बाहर आ रहा है। ठीक है, तो वो होता है वेट कफ। तो वेट कफ में आपको मिल जाता है लिवोसाल्ब्यूटामॉल, अम्ब्रोक्सिल, वोआफेनिसिन, ये तीन कंटेंट मिल जाते हैं। ठीक है, तो एक्सपेक्टोरेंट इसमें होता है सबसे पहले, यानी कि कफ को बाहर निकालो। अगर चेस्ट के अंदर कफ है तो उसको बाहर निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो जो लंग्स में से कफ है उसको बाहर निकालने के लिए आपको क्या लगेगा, एक्सपेक्टोरेंट, ये बाहर निकालेगा। ठीक है, ये क्या करेगा, बाहर निकाल देगा कफ को। ठीक है, अब उसमें दूसरा चीज मिल जाता है ब्रोंकोडायलेटर। ब्रोंकोडायलेटर क्या करेगा, ओपन कर देगा एयरवे ऑफ द लंग्स, यानी कि डायलेट कर देगा। किसी भी चीज़ को अगर आप उसको डायलेट कर देंगे तब बाहर आएगा। अगर उसका जगह बंद है तो कफ कैसे बाहर आएगा, नहीं होगा। तो इसके लिए ब्रोंकोडायलेटर लगता है, जिसमें लिवोसाल्ब्यूटामॉल, साल्ब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन, ये सब ब्रोंकोडायलेटर्स हैं। ठीक है, और अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो है म्यूकोलाइटिक्स, यानी कि ये क्या करेंगे, आपके कफ को पतला करेंगे। जाड़ा कफ जो चिपक चुका है लंग्स में उसको पतला करना पड़ेगा। तो ये क्या करेगा, मेक्स म्यूकस लेस थिक एंड स्टिकी, उसका चिकनापन कम कर देगा, जिसमें आता है एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन एंड सोडियम सिट्रेट। तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं कि एक्सपेक्टोरेंट, उसके बाद ब्रोंकोडायलेटस एंड म्यूकस, ये तीनों ही चीज़ जरूरी है। अगर आपको चेस्ट में से अगर आपको फेफड़ों में से कफ बाहर निकालना है तो ये एक्सपेक्टोरेंट, ब्रोंकोडायलेटर एंड म्यूकोलाइटिक्स, ये तीनों ही चीज़ जरूरी है। ठीक है, अब हम देखेंगे कि वेट कफ में कौन कौन से सिरप्स आते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं लिवोसाल्ब्यूटामॉल,
एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड गुआफेनिज्म, एस्कोरिल LS, एम्ब्रोड्रिल S, ब्रोजिडेक्स, एस्थेलिन और आस्ताकाइन LS। ठीक है, तो टोटल ये सारे सिरप्स हैं। नेक्स्ट अब देखने जाएंगे कि एक्सपेक्टोरेंट में क्या क्या आता है। यानी कि जो कफ को बाहर निकालेगा। ठीक है, यानी कि गुआफेनिज्म, अमोनियम हाइड्रोक्लोराइड, ब्रोमेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। ठीक है, लेकिन अब इसमें जो देखते हैं वो है एंटीटसिव। एंटीटसिव क्या करता है, ये ठीक है, ये क्या करेगा, कफ को कम कर देगा, यानी कि कफ को टोटल ही सप्रेस करेगा। इसमें आता है कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, नासोपिन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, क्लोरोफेनेरामाइन, डाइफिनाइल हाइड्रामाइन, प्रोमिथाजिन, फ्लोकोडीन। तो ये सब क्या करेगा, कफ को, सेंटर को सप्रेस कर देगा। और इसमें दूसरा आ जाता है एंटीटसिव्स। ठीक है, साल्ब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटालिन। तो ये इसके ग्रुप ऑफ मेडिसिन है। इसमें आप देख सकते हैं प्रोडक्टिव कफ में, प्रोडक्टिव कफ आ रहा है तो एस्थेलिन, एस्ताकाइंड, ब्रोजिडेक्स, साल्ब्यूटामॉल, ग्रिलिंटस, ये सारे एस्कोरिल प्लस, ये सब एक्सपेक्टोरेंट्स है। ठीक है, तो ओवरऑल अब कफ सिरप के साथ जैसे आपको गले में खराश है, ठीक है, तो गले की खराश के लिए क्या करेंगे हम लोग, कुछ सूदिंग एजेंट देना पड़ेगा। जैसे वार्म वाटर विथ सॉल्ट लेते हैं हम लोग, बीटाडीन गार्गल करते हैं, वैसे ही लॉजेंजेस है। लॉजेंजेस क्या करेंगे, आपके जो खराश है उसको, ड्राइनेस है उसको कम कर देंगे और वहाँ के जो इन्फेक्शन है उसको कम कर देंगे। तो दीज आर एक्टिव सब्सटेंसेस आर 2,4 क्लोरोबेंजील अल्कोहल, 1.2 mg अमाइल, ठीक है, अमाइल मेटाक्रेसोल 0.6 mg। तो ये इसमें पाया जाता है। जैसे आपने देखा होगा स्टेप्सिल्स, टस्क्यूडीएक्स एंड विक्स, 3-in-1, ये सारे चीज़ें लॉजेंजेस है। इसको आपको जस्ट इसको बस चूसना है, चूसने के साथ ये आपके थ्रोट के ड्राइनेस को कम कर देगा। ठीक है, अब नेक्स्ट हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि कौन सा सिरप कैसे यूज़ करना है। अब सिरप के बारे में एक लास्ट अपडेट दे दूँगा मैं। कोई भी सिरप को डोज होता है, इसके जो डोज है वो है 5 ml से 10 ml। इसको आप 3 बार लेना है दिन में, TDS, यानी कि सुबह, दोपहर में और रात में 3 बार लेना है। ठीक है, अब दूसरी चीज़, इससे क्या होगा, साइड इफेक्ट कुछ होगा ना, हाँ है। जो साइड इफेक्ट्स है उसमें आता है ट्रेमर्स, पाल्पिटेशन, ठीक है, एब्डोमेन, डिस्कम्फर्ट। ठीक है, तो अब आप देख सकते हैं कि इसके कुछ साइड इफेक्ट है, जैसे ट्रेमर्स, कंपन आना, धड़धड़ होना, छाती में धड़धड़ होना, और एब्डोमेन का कुछ डिस्कम्फर्ट हो सकता है, पेट में कुछ तकलीफ हो सकती है थोड़ा। बट ऐसे कोई जानलेवा साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं है, अनलेस आप एक्सपायर दवाई नहीं ले रहे हैं। हाँ, अगर आप इसकी दवाई को बंद कर देंगे तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी 24 आवर्स में सबसाइड हो जाएंगे। मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो जो था अपने लिए वो काफ़ी यूज़फुल रहा होगा कि हमें कफ कौन से टाइप के हैं और उसके बाद उस हिसाब से हमें कौन से कंटेंट वाला सिरप लेना है। ठीक है, तो फिर मैं आशा करता हूँ आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि कफ सिरप के बारे में आपको और कौन सी जानकारी चाहिए, तो मैं वो जानकारी के लिए एक नया वीडियो बनाऊँगा। टिल देन के लिए आप हमारे वीडियोस को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। स्टे सेफ, थैंक यू।